और ये है सियाचिन का रास्ता और ये है हुशे का। ये देखें जी ज़बरदस्त चढ़ाइयाँ और फुल खतरनाक मोड़, और वो सामने देखें आपको हल्दी कॉर्न्स नज़र आ रही हैं। अभी तक जी बुरा रास्ता नहीं है इतना। नन्ही सी चाल में पंखों सी बात है। ये है जी पाकिस्तान का इधर से सेकंड लास्ट गाँव कांदे। मेरा ख्याल में इस साल आप लोग ही पहला टूरिस्ट है इधर। बारिश हो रही है और ये हमारा टेंट है हुशे में। अल्लाह करे बारिश रुक जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका भाई ज़ीशान और आप देख रहे हैं ज़ीशान एक्सप्लोर्स। दोस्तों टाइम हो गया, तकरीबन 4 बज गए हैं और अब हम सियाचिन में अगर एंटर होंगे तो वो कहते हैं, पीछे आर्मी वालों ने कहा था सियाचिन में आप टेंट नहीं कहीं लगा सकते, कैंपिंग नहीं कर सकते और होटल भी कोई नहीं है। तो अभी हम फर्स्ट टाइम जा रहे हैं तो कोई आइडिया भी नहीं है, तो इसलिए अब हमने डिसीजन ये लिया है कि हम यहाँ से चले जाएंगे हुशे। और हुशे जाने के लिए अब यहाँ से आगे 10 किलोमीटर पे आएगी हल्दी एक जगह, तो वहाँ से लेफ़्ट टर्न लेंगे तो हम हुशे की तरफ जा सकते हैं। तो अब हम आज रात जाएंगे हुशे, जो कि यहाँ से है तकरीबन 37 किलोमीटर। जब आप किसी नए इलाके में जाते हैं तो काफ़ी मुश्किल दरपेश आती है, क्योंकि आपको उनके रास्तों का नहीं पता होता, कैसे हैं कैसे नहीं है, वहाँ पे रिहाइश आपको मिलनी है कि नहीं मिलनी। तो मैंने कोई यूट्यूब पे रिसर्च की थी, लेकिन मुझे कोई इस इलाके की ख़ास वीडियोस तो नहीं मिली थी। लेकिन आप लोगों के लिए मैं मुकम्मल गाइड एक ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जो कि आप देखेंगे तो इंशाल्लाह जब आप कभी इन इलाकों में आएंगे तो आपको कोई मुश्किल दरपेश नहीं आएगी। ये देखें जी, ये एक और ब्रिज पार करने लगे हैं हम। ये भी ख़तरनाक है, लेकिन ये लोहे के फटे रखे हुए हैं इसलिए काफ़ी बेहतर है। ये मुझे लगता है जी हम हल्दी आ गए हैं, तो यहाँ से अब किसी से पूछते हैं अगले रास्ते का। ये जी हम हल्दी पहुँच गए हैं और ये है सियाचिन का रास्ता और ये है हुशे का। और अभी हम जाएंगे हुशे, क्योंकि सियाचिन वाली साइड पे ये बता रही हैं आगे थगास में एक होटल है, लेकिन वो भी बस नॉर्मल सही है। तो पहले इसलिए हम चलते हैं हुशे और फिर वापस आएंगे कल इंशाल्लाह और देखेंगे सियाचिन। हल्दी में जी पासू कॉर्न्स की तरह हल्दी कॉर्न्स हैं, वो राइट में आपको अगर नज़र आ रही हो। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। लेकिन अभी हमारे पास तो टाइम नहीं है रुकने के लिए, आप लोग आएँ तो टाइम निकाल के आएँ ताकि वो हल्दी कॉर्न्स भी देख सकें आप। अभी आगे और नज़र आएंगी फिर मैं आपको दिखाऊंगा। ये छोटा सा गाँव है लेकिन काफ़ी खूबसूरत है, और एक खपलू से नया रास्ता बन रहा है इधर आने का। तो हमें भी वहाँ पे पता लग गया था, लेकिन हमने तो गौर से जाना था जलील होने के लिए, तो इसलिए हम इधर चले गए, नहीं तो वो शॉर्टकट रास्ता है, अब वही यूज़ करेंगे हम। हुशे जाना है, तो ये किधर जा रहा है? ठीक है, बहुत शुक्रिया। यहाँ से जा रहा था जी वो नीचे रास्ता, जो वो खपलू जो मैं आपको बता रहा था, एक नया रास्ता है, तो देखेंगे अब इंशाल्लाह आगे उसे वो यूज़ करेंगे। रोड देखें जी, अब फुल एडवेंचर, ख़तरनाक किस्म का ऑफ रोड। और टाइम देख लें, हमारी किस्मत में भी रात ही तकरीबन हो रही है, 4:30 पौने 5 का टाइम हो गया। ये देखें जी ज़बरदस्त चढ़ाइयाँ और फुल ख़तरनाक मोड़, और वो सामने देखें आपको हल्दी कॉर्न्स नज़र आ रही हैं। टाइम होता तो हम थोड़ा रुकते, लेकिन हमारे पास टाइम बिल्कुल नहीं है, क्योंकि रात हो जाएगी अभी भी हमें जाने तक वहाँ पे। हमारी शहज़ादी हमें ज़बरदस्त तरीके से ऊपर लेके जाते हुए, और ज़बरदस्त नज़ारा माशाल्लाह। देखें ऊपर आके तो कैसा खुला मैदान हो रहा है, ज़बरदस्त, सुबहान अल्लाह।
हवा बहुत तेज़ चल रही है यहाँ पे, क्योंकि जो ऐसे दर्रे बन जाते हैं दोनों तरफ पहाड़ और बीच में जगह नीचे होती है, वहाँ पे हवा का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। सुभान अल्लाह जी, माशाल्लाह। वो देखें सड़क कैसे आगे जा रही है और हम अकेले दोनों, और बेहतरीन नज़ारा, ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। वो देखें सामने बर्फ़पोश चोटियाँ, और वो जो नीचे आपको दरख्त नज़र आ रहे हैं वो मचलू है, मचलू। इधर आगे उस तरफ भी एक सड़क चल रही है हमारे साथ साथ पैरेलल, वो पक्की रोड है, ये ऑफ रोड है। वो खपलू सीलिंग टू मचलू रोड है। 25 किलोमीटर है जी अभी यहाँ से हुशे, और 1 घंटा 8 मिनट बता रहा है गूगल मैप। बहुत मज़े का रास्ता है जी। देखें एक दफ़ा फिर कैसा मैदान आ गया है, कभी साथ खाई चल पड़ती है, कभी ऐसे मैदान आ जाते हैं। तो मैंने ऐसा रास्ता वैसे पहले कभी नहीं किया। वो देखें जी कैसा प्यारा नज़ारा है सामने साइड का, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अल्लाह जो करता है बेहतर ही करता है। हम बाई चांस इस रोड पे आ गए हैं, नहीं तो हमारा प्लान तो कोई नहीं था, लेकिन अल्लाह के कामों में कोई ना कोई बेहतरी होती है। तो बहुत मज़ा आया है, ज़बरदस्त, माशाल्लाह जी। देखें पास आ गए तो और प्यारा नज़ारा लग रहा है, सुभान अल्लाह। वो एक गांव आ रहा है और मुझे लगता है हम उस गांव में से गुजरेंगे, और वो ब्रिज एक है, आई थिंक वही ब्रिज पार करके तो हम उस रोड पे एंटर हो जाएंगे। ज़बरदस्त। अभी तक जी बुरा रास्ता नहीं है इतना, और ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से बाइक जा रही है। तो आगे अभी क्या हालात होंगे इसका तो कोई आइडिया नहीं है। वैसे जब मैंने इस दफ़ा गरारी जो बदली हुई है ना, तो उसकी वजह से ख़तरनाक रास्ते भी हमें ख़तरनाक नहीं लग रहे, क्योंकि जब आपकी बाइक या गाड़ी रुकेगी नहीं तो आपको ख़तरा कैसा महसूस होगा। वालेकुम अस्सलाम। इससे पूछते हैं कौन सा गाँव है। अस्सलाम वालेकुम, ये कौन सा गाँव है? बलेगुन है। भला बलेगुन बलेगुन। बलागुन। लें जी, इस गाँव का नाम है बलागुन। अभी ये एक और ब्रिज पार करेंगे जी हम, और ये ब्रिज भी सस्पेंशन ब्रिज है, क्योंकि ये साथ जुड़ा नहीं हुआ। अभी हमारी बाइक इसके ऊपर जाएगी तो ये नीचे हो जाएगा ऐसे करके, ज़बरदस्त। और ये आगे पक्की सड़क आ गई, वेरी गुड। ये जी पक्की सड़क आ गई है, और अब ये देखते हैं हमें कितना लेके जाती है पक्की रोड, क्योंकि इस तरफ की वीडियोस बहुत कम मैंने देखी हैं यूट्यूब पे, तो मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आगे क्या आना है, किधर को जाना है। बस गूगल मैप पे देख रहे हैं और चलते जा रही हैं। आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि सारे रास्ते आप को भी पता लग सकें कि किधर से किधर जाना है और वो रास्ता कैसा है। अभी भी 21 किलोमीटर रहता है जी हुशे यहाँ से। देखें जी कैसा प्यारा नज़ारा हो गया, दरख्त दोनों तरफ सड़क के, और बिल्कुल ऐसे यहाँ पे आगे तो लग रहा है जैसे शाम हो चली है। तो अल्लाह खैर करे, हम अंधेरे से पहले पहले अल्लाह करे अपनी मंजिल पे पहुँच जाएं। अच्छा जी, हम लोग जा रहे थे सीधा, तो ये भाई बैठे हुए थे यहाँ पे, इन्होंने आवाज़ दे दी है। इन्होंने कहा आप इधर से जाएं। सीज़न में ये कह रहे थे इधर से जाना पड़ता है क्योंकि आगे इधर पुल नहीं है, तो लेकिन आजकल पानी कम होता है तो आप इधर से जा सकते हैं। तो फिर अभी हम जाते हैं इधर से, देखते हैं ये रास्ता, और वापसी पे शायद वो भी देख लें। तो इधर से ये शॉर्टकट भी पड़ता है? अच्छा, तो ये कह रहे हैं इधर से शॉर्टकट भी पड़ता है, तो फिर अब हम चलते हैं इधर से। नन्ही सी चाल में पंखों सी बात है, बादल पे है कदम इनके।
ख्वाबों की चाक पे हिरनों से दौड़ते चंचल ये कब कहाँ ठहरे। सौंधी सौंधी खाक सी बर्फियों की फाक सी नाजुक और मीठी है ये मुस्कुराहटें। अच्छा हो गया जी, ये तो बहुत उस बंदे ने हमें आवाज़ दे दी, नहीं तो हमें काफ़ी लंबा सफ़र तय करना पड़ना था। ये बाइक्स वाले जी आए हुए हैं कराची से लाहौर इनकी बाइक्स आई हैं बाई ट्रेन, और लाहौर से स्कर्दू तक आई हैं बाई ट्रक, और ये खुद लोग बाई एयर आए हुए हैं स्कर्दू। वो सामने जो गाँव नज़र आ रहा है वो है कांदे, ये सेकंड लास्ट गाँव है। इसके बाद आखिरी गाँव आएगा हुशे जिधर हम जा रहे हैं। और वो देखें सामने पहाड़ी, ये दोनों पहाड़ों के पीछे कैसी ज़बरदस्त निकली हुई है, और ये चारों तरफ देखें हमारे पहाड़ी हैं। और ये हमें ज़रा भूख लगी हुई थी, सुबह का भी नाश्ता किया हुआ था, तो कल जो हमने ड्राई फ्रूट लिया था खजूरें वगैरह और भी सारा कुछ, वो थोड़ा सा खा रहे हैं, तो वो खा के तो फिर आगे निकलते हैं। ये देखें जी, ये आ गया कांदे, और ये 9232 फुट की बुलंदी है। ये निचला रास्ता मेरे ख्याल से कांदे जा रहा है गाँव में, और ये रास्ता जाएगा आगे हुशे वैली की तरफ, तो हम जाएंगे हुशे। ये है जी पाकिस्तान का इधर से सेकंड लास्ट गाँव कांदे, और हम जा रहे हैं हुशे। नाम बहुत अजीब अजीब हैं इधर के इलाकों के ना। सर्दी बहुत है जी इधर, और अभी हम थोड़ी देर वहाँ पे पीछे रुके थे, तो बस समझने कुल्फ़ी जम गई हमारी। तो वैसे ही मशब रूम के पास हैं, तो फिर सर्दी तो होगी यहाँ पे। आखिर जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच चुके हैं हुशे, और अभी एंटर ही हुए हैं। तो एंटर होते के साथ हमें ये बारबेक्यू वाला नज़र आया, और हमें भूख बड़ी लगी हुई थी, तो हमने यहीं पे ब्रेक लगा दी। लेकिन अभी ये रेडी नहीं है, तो ये देखें हम खड़े हुए हैं, तो सारे गाँव के बच्चे कैसे हमारे इर्द गिर्द जमा हो गए हैं। और अभी देखते हैं कोई होटल शोटल उतनी देर में, जब तक ये रेडी करता टिके। ये जी टेंट लगा दिया हमने, ठीक है, और हल्की हल्की सी बारिश शुरू हो गई है। अल्लाह करे रात को बारिश ना हो। तो अब हम जा रहे हैं ज़रा, वो जहाँ पे आए थे ना, तो बाहर तिक्के लग रहे थे, तो हमें भूख बड़ी लगी थी। हमने उसे कहा था बना, तो हम आते हैं। ये देखें जी, ये यहाँ की रोटी है, और ये तिक्के खा रहे हैं हम। और ये रोटी चेक करो जी कैसी है, ठंडी रोटी। मैं भी आप चेक लोग खाते हो ना? नहीं, ये हम इधर का वो नमकीन चाय नहीं होते, हाँ, हाँ। जिस तरह मीठा चाय होता है उस तरह इधर नमकीन चाय होते है, उसमें लगा के फिर वो मक्खन लगाते हैं ना, कश्मीरी चाय नहीं होता, उसमें हम मक्खन और नमक डाल देते हैं। मक्खन डाल के अच्छा, फिर चाय के चाय के हाँ, उधर जो हमारे पंजाब फोड़ शोड़ के उसमें डाल के खा मक्खन लेते वाला नहीं डालते, चटनी डाल के इसके बाद हम हैं। लगा सिंपल है, सादा है, इसमें नमक या मसाला ज्यादा बा, बा, नहीं बा, है। खा ले रोटी। आप लोगों को भूख लग रहा है, आटे की है। हाँ, आटे की है, इधर का जाती गंदम की गंदम का है, गाँव की इधर चक्की की हाँ। चक्की। मेरे ख्याल में इस साल आप लोग ही पहला टूरिस्ट है इधर। अच्छा, तो ये खा रहे हैं? फर्स्ट टाइम में फर्स्ट टाइम गाँव में ही। आपका गाहक ना, नहीं वैसे तो लोग है। नहीं गाँव में ही आप लोग फर्स्ट है। नहीं यार, अभी वो कितनी मोटरसाइकिलों वाले आए तो थे। आपके साथ नहीं थे ऐसा? नहीं, आज अलग था, वो अलग थे। आज ही आप लोग का है। हमें तो जो बर्फबारी के दौरान आया वो अलग खाता है, जो अभी बर्फबारी खत्म हो गया ना, अच्छी लग रही है, इसको मैं क्या पकाओ?
बारिश हो रही है और ये हमारा टेंट है हुशे में। अल्लाह करे बारिश रुक जाए। यहाँ हमारा टेंट जो है ना, ये बारिश में पहली दफ़ा ट्राई कर रहे हैं। ये दूर दूर तक कुछ नहीं है, ठीक है। ये अब हम अंदर जाते हैं और सेटमेंट करते हैं, फिर आपको अंदर से दिखाते हैं। ये जी टेंट के अंदर आ गए हम, ठीक है। ये देखें, और बारिश नहीं रुक रही, तो अल्लाह करे बारिश रुक जाए ताकि हम सुकून से सो सकें। हमारा टेंट लीक ना हो, बस अल्लाह करे और यहाँ बारिश रुक जाए। दुआ मांगें। तो मिलते हैं फिर सुबह, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।